हेलो दोस्तों, कैसे हो? सलाम साहब, कराटे बबलो की सारी आवाज़ें सीखने चले? हाँ साहब, मैंने तो सारे कपड़े भी पैक कर लिए हैं। आओ की सारी आवाज़ें सीखूंगा लाठी मार के। वेलकम टू बबलो लैंड। अरे साहब बता भी दो, वो कौन कौन सी आवाज़ें निकालता है, अभी इंतजार नहीं होता। हाँ कराटे, हम सब ओ की आवाज सीखने के लिए तो आए हैं। चलो सीखते हैं। वो देखो उधर, ये है वोवल ओ की आवाज। जो वोवल ओ ए, ओ ई, ओ डब्ल्यू के साथ ओ की आवाज ही देती है। हाँ बबली, बिल्कुल ठीक कहा तुमने। ओ ए, ओ ई, ओ डब्ल्यू, ओ रओब रोब, मओब मोब, फओग फोग, लओग लोग, ओ ए ओ, लओन लोन, फओम फोम, कओट कोट, बओट बोट, ओ ई ओ, हओम होम, डओम डोम, बओन बोन, स्टओन स्टोन, ओ डब्ल्यू ओ, बओ बो, रओ रो, ब्लो ओ ब्लो, फ्लो फ्लो। बबली, ओ डब्ल्यू की दो आवाजें और हैं। हाँ लिटिल सिंघम, आगे जाके बताती हूँ ताकि कराटे को अच्छे से समझ आ जाए। कराटे, ये है ओ डब्ल्यू की दो और आवाजें। हाँ बबली, अच्छी तरह से समझा दो कराटे को। ओ डब्ल्यू आओ, क आओ काओ, न आओ नाओ, ह आओ हाओ, व आओ वाओ, ओ डब्ल्यू एन आउन, ग आउन गाउन, ट आउन टाउन, ड आउन डाउन, क्र आउन क्राउन। अरे साहब उधर देखो, ये कौन सी आवाज है, मुझे भी बताओ। ओ आई ओए, ओएल ओएल, ब ओएल बॉयल, ज ओएन जोइन, क ओएन कोइन। साहब अब उधर चलते हैं। Oh, so beautiful! What are these? बबली, इसे भी एक्सप्लेन कर दो। ओ बाय ओए, ब ओए बॉय, ट ओए टोए, ज ओए जोए, एन जोए जोए। अरे साहब वो देखो। कराटे, ये ओ यू है, ये दो आवाजें देता है। ओ यू ऊ, ओ यू आऊ, ओ यू ऊ, य ऊ यू, य उथ यूथ, स उप सूप, ग्र उप ग्रुप, ओ यू आऊ, ल आउड लाउड, श आउट शाउट, म आउस माउस, ह आउस हाउस। मैं सीख गया लाठी घुमा के। अरे कराटे, आ जाओ वापिस, हमने आगे जाना है और भी बहुत कुछ सीखना बाकी है अभी। पहले यहाँ से चलो लिटिल सिंघम, यहाँ पर खतरा है। हाँ बबली, पहले यहाँ से जाते हैं आगे। ओहो कराटे, जब ओयू के साथ जीएच आ जाता है तो वह ओ और एफ की आवाज भी देता है। बबली, इसके बारे में थोड़ा और बताओ। जैसे ओ यू जी एच ओ, ओ यू जी एच एफ, ओ यू जी एच ओ, ड ओ डो, द ओ दो, ओ यू जी एच एफ, र अफ रफ, ट अफ टफ, क अफ कफ। बबली, अब कराटे को अगली आवाज भी बता ही दो तुम। कराटे, ओ देखो डबल ओ, ये कभी ऊ की आवाज देता है, कभी ऊ की आवाज। डबल ओ ऊ, ग उ ड गुट, व उ ड वुड,
ल उ क लुक, ब उ क बुक। देखो बड़े ऊ की आवाज। फ ऊ ड फूड, ब ऊ म बूम, क ऊ ल कूल, ट ऊ ल टूल। कराटे, अब तो तुझे ओ की सारी आवाजें आ गई होंगी। चलो डबल ओ वाले इग्लू में जाके चाय पीते हैं। जी साहब, चलो हम भी अपने बेटे को ओ की सारी आवाजें सिखाते हैं। कराटे अगर समझ आ गया हो तो वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर करना, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब भी करना। मैं भी आता हूँ।